आपको जंगल से जड़ी 2 गो लाने का ज़रूरी है। जिस जड़ी का नाम आप जानते होंगे और उसे आप करते नहीं होंगे, उससे आपको उपचार के दोस्तों आज हमने आप लोग के लिए कुछ खास चीज़ें या बातें लेकर आ रहा हूँ। सर्दी, खांसी, जुखाम जिसका परेशान बार बार करता है, जिसका निमोनिया इन्फेक्शन कहते हैं, जो गरीब लोग ने रहते हैं, दवाई खाते खाते परेशान हो जाते हैं और ठीक नहीं होता है, तो उसे कुछ उपचार मैंने जड़ी बूटी के माध्यम से बताना जा रहा हूँ। तो आप लोग वीडियो में बने रहेंगे और हमारे बात को गौर से देखेंगे और जिनका इस बीमारी है वो इस दवाई से आप रोग मुक्त हो सकते हैं। मुझे पूरा विश्वास है, आप विश्वास करके देखिए। तो आपको सबसे पहले मैं बताना जा रहा हूँ कि खांसी इन्फेक्शन जिसका कहते हैं बार बार होता है, तो कुछ हमें जड़ी बूटी के माध्यम से आप लोग तक पहुंचाने का कष्ट कर रहा हूं और आप लोग इस जड़ी बूटी का उपयोग करेंगे और रोग मुक्त हो सकते हैं। तो आप बने रहेंगे और मैं बताता हूं। तो इसलिए आप अगर हो तो कॉपी कलम लेकर बैठ जाए और जो सामग्री बताते हैं तो उससे भी आपको नोट करना है और फौरन आप इस दवाई को करें, आप मुक्त हो जाएंगे। तो कहने का मतलब है कि आपको जंगल से जड़ी 2 गो लाने का ज़रूरी है। जिस जड़ी का नाम आप जानते होंगे और उसे आप करते नहीं होंगे, उससे आपको उपचार के रूप में आप बताने जा रहा हूँ। तो दोस्त, पहले आपको जंगल में मिलता है जिसका नाम गुरुचिल्लर है। वो पेड़ पर से लाकर उसे लाए घर में। और एक और जड़ी है जिसका नाम बन हल्दी कहते हैं, जो हल्दी के रूप में बैठता है। जो धरती के नीचे कोड़िएगा तो हल्दी के रूप में बैठेगा। तो उसे कोड़ के ले लाना है। और एक चीज और लाना है जड़ी के रूप में, जिसका नाम है, आपको बताने जा रहा हूँ, जिसका देहाती भाषा में रंगैनी बोलते हैं। जिसका तना, शंखा में, पत्ता में, उसमें कांटे रहते हैं और फल हर्रा होते हैं अंटा जैसे। और उसका जब पकने के रूप में होता है तो पीला हो जाता है। तो उसको कम से कम 10 गो फल ले लाए, 10 गो उसको लाए और एक गुरुचिल्लर और बन हल्दी, ये 3 सामग्री को उपयोग करने के लिए बताऊंगा और आप बने रहेंगे। तो और उसमें कुछ सामग्री बाजार से लाना होगा। तो आपको बताता हूँ, बाजार से लाना होगा। पहले आप दुकान में जाएंगे तो लेना है 10 ग्राम 10 ग्राम लौंग लेना है, 10 ग्राम इलायची लेना है, 10 ग्राम दालचीनी लेना है, 100 ग्राम आदि लेना है और 100 ग्राम हल्दी और 100 ग्राम गाय का घी। तो इसमें सामग्री को मिश्रण करने के लिए मैं बता रहा हूँ कैसे कैसे करना है। तो उसे हम बता रहा हूँ, जिसे जो गुरुचिल्लर लाए उसका
उसका ऊपर का जो छिलका उसे कबार लीजिए, उसके अंदर में हरा छिलका होगा, उसका लोहे का चक्कू हो उसे छील लेना होगा और उसके धूप में सुखाना होगा। और जो रंगैनी का फल लाए दोस्त, उसको चक्कू से सब्जी काटने जैसा उसका छोटा छोटा छिलका बनाना होगा। तो बना लिए दोस्तों। अब उसका कढ़ाई में उसका मिला करके थोड़ा उसका गरम करना होगा ताकि उसे सूख जाए, सूखने भर सूख गया, उसको सिलोट हो उसमें उसको पीस के मिश्रण कर लेना है और उसको चलनी से चाल लेना है। अब रह गए आदि इसका हल्दी के बाद, तो इसका क्या करना है, इसको फिर से सिलोट में पीसना है, पीस करके सबके मिश्रण बना लेना है। और जो लौंग, इलायची और दालचीनी उसको गरम करना है, गरम करके उसका भी मिश्रण करना है। मिश्रण करके सभी प्रजातियां का सामग्री को जड़ी से लेके घरेलू जो उपचार बताए उसका मिला के घरेलू सामग्री को मिलाकर, माफ करेंगे, घरेलू सामग्री को मिलाकर उसको मिश्रण बना लेना है। और जो बचा उसे भी गरम तावे में गरम कर लेना है हल्का सा और सबको मिश्रण बना लेना है। अब बनाने के बाद एक कढ़ाई ले, कढ़ाई में 100 ग्राम गाय का घी डाले और उसका दोस्तों हलवा बनाए। हलवा बनाकर एक डिब्बा में जिसमें हवा नहीं जाए पहुंच सके उस डिब्बे में रख देना है। और 1 चम्मच डेली लेना है गाय के दूध के साथ में। आपको 45 दिन में दोस्त इस बीमारी से आप मुक्त हो जाएंगे। तो आप करके फटाफट बताएंगे, और नहीं बुझाता है तो मैं अगला वीडियो में मैं सभी जड़ी बूटी लेकर आपको सामने बनाकर बताऊंगा। तो भाई तब तक के लिए नमस्कार।